दोस्तों जैसा कि आपको तो पता ही होगा कि हम वापिस से भर के आए थे यहाँ पांडिचेरी के आगे एक जगह है कराकेल। पांडिचेरी के 150 किलोमीटर आगे है कराकेल। तो कराकेल से खाली करके हम वापस जा रहे हैं पांडिचेरी। 2 दिन हो गए हमको, ये पता नहीं कौन सा जगह है। आगे एक टोल प्लाजा देख सकते हैं आप, वो लाइट जल रही है। उसके पहले हमारी गाड़ी खड़ी है क्योंकि आगे जाएंगे तो टोल कट जाएगा। क्या पता लोडिंग हमको पीछे इधर से मिल जाए कहीं से, फिर टोल बार बार पार करेंगे तो पैसा ज़्यादा कटेगा ना अपना ही। तो दोस्तों अभी पानी पीने के लिए व्यवस्था नहीं है, मेरे पास पानी ख़त्म हो गया है तो बहुत दिक्कत हो रहा है दोस्तों। बोतल लेते हैं गाड़ी में से। एक टोटी लगा हुआ है, एक दुकान है, छोटा सा दुकान है, टोटी लगा, देखते हैं पानी मिल जाता तो। देखिए बंद है दुकान, हालांकि ये भी डर है कि कोई बोले ना यार। देखो ये टोटी लगा हुआ है, बताओ गाड़ी लाइन में कितना दिक्कत होता है। देखते हैं पानी आता है कि नहीं इसमें। हाथ धो रहा है, चलो आ रहा है पानी दोस्तों।